Former journalist Ali Sheikh is the main man behind Pakistan's first artificial intelligence reporter. Having worked in newsrooms and in the field, Anish was always looking for a way to make the job less taxing. The idea behind this AI writer was to make a software which can write news reports or content by itself. We started this project in 2009 and we wanted to make a writer. And we soon discovered that it is very hard to make a writer. And then we sort of changed our plan and we started instead writing a reader. A software which would read the way you write. And when it has read, say, 1,000 articles written by you, or me, or any other person, it will just replicate the style. People were skeptical of his plan, but he remained committed, invested $50,000, and also roped in three other co-founders. Dante was soon launched, named after the famous literary artist. The AI reporter works by assessing daily news headlines and grading them positive or negative, and then combining that with hard market data. At this moment, it is writing Pakistan Stock Exchange closing of about 350 words. We do a sentiment analysis, which is the outer layer of this product. From this outer layer, we get the sentiment analysis and the basic news which can potentially or are affecting the market. Then it comes to a writing engine, which we have developed. What it does is, on the basis of the data that it has and the sentiment analysis from the outer layer, it makes a news on the closing of the stock exchange. As the stock market closes for the day, he gives us a demo, which is going to run this module and say how quick, how the time that it will take to go to the final stage. And that's it. Pieces down by 69.8 traders to each other. This is your headline. Just some of the analysis of the equity drop of before, but then last week at the equity drop drop and the rebasing of MSCI emerging market. Like global trends, the Pakistani media industry is also downsizing, and Dante could be a substitute. Three media houses have already approached the startup. Monthly subscription starts at $1,500 and goes up to $50,000, depending on the services chosen. While many journalists feel AI could help the process, they remain firm on the need for human involvement. Threats are always there whenever we have any kind of technological development, any kind of change. But the main issue is that we need to counter the threats, and there is no technology in the world which can actually counter the human brain. The makers of Dante, while recognizing the value of human touch, claim to do away with something bigger: biased reportage. The people who can write are opinionated, to say the least. We're trying to make a module which is not biased, which is only trying to base its predictions or writing on the facts. Dante and other AI reporters have the potential to change newsrooms and challenge reportage. But despite the strength of the software, it needs to be seen if biases can really be kept out. That was basically एक startup की video थी. अब मैं दावा दूंगा अनीश शेख को कि वो स्टेज पर आए और इस startup को अपने सुनहरी अल्फाज से खुद elaborate करें. Tell you a story, because आप सब लोग जो यहाँ पर आए हुए हैं,
दे आर लुकिंग फॉर सोल्यूशन, कुछ अपने लिए सोल्यूशन चाहते हैं, अपने करियर के हवाले से, अपनी कंपनी के हवाले से, किसी भी हवाले से. तो व्हाट आई ऑफर यू टुडे हियर इज होप. रिकॉर्डिंग नहीं हो रही, माइक चेकिंग नहीं हो रही, नहीं माइक ऑन कर रही. मेरे से नहीं कर सकते, आई डोंट नीड माइक. अब आपको सही आवाज आ रही है. Do I need to repeat जो मैंने कुछ देर पहले कहा है, सब तक आवाज नहीं गई. ओके, तो व्हाट आई वाज टेलिंग यू इज, हां इट्स मच बेटर, व्हाट आई वाज टेलिंग यू इज कि आई कैन ऑफर यू होप कि जब मैं अपनी तकरीर खत्म कर लूंगा ये छोटी सी, तो आखिर में आप में से हर कोई ये जरूर सोच रहा होगा, जैसे मेसन कह रहा था गूगल भी करेंगे, बल्कि आप में से हर कोई ये सोचता हुआ जाएगा कि हाँ मैं कुछ कर सकता हूं, मैं भी कुछ कर सकता हूं, मेरे पास जो ये आइडिया है ये भी आज एप्लीकेबल है, मेरे पास जो मेरे जहन में ये बात आ रही है वो बेकार नहीं है बल्कि बहुत कारामद हो सकती है. अगर आप में से कोई कुछ पेंट कर सकता है, आप में से कोई डिजाइन कर सकता है, आप में से कोई लिख सकता है, आप में से कोई डेटा कलेक्ट कर सकता है, आप में से कोई डेटा को समझ सकता है, तो आप भरोसा करें इस प्रेजेंटेशन के आखिर में आपको कोई ना कोई रास्ता जरूर नजर आएगा जो आप समझेंगे कि आप उसको खुद से इंप्लीमेंट कर सकें और आप उस चीज को आगे ले सकें. जो मैंने आपको आज बतानी है वो बस एक छोटी सी स्टोरी और कुछ भी नहीं. बेशक जैसे कि आपने देखा ये एआई इंजन कैसे लगा, मैंने क्या किया, ये तुमने नहीं किया, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सर्विस है, रियल इंटेलिजेंस. ओके, व्हाट डू आई डू, आपने फॉरवर्ड की जगह प्ले स्लाइड करा. हां वाला है, ओके फॉरवर्ड भी, ओके मेरे पास तो कोई इधर है. ओके 2009 में आई वाज वर्किंग एज द एडिटर एंड बिजनेस एंड फाइनेंस इन बीएनएस. तो उसमें जब पहली दफा मैंने शुरू की ट्रांसमिशन बजट की, तो मुझे पता है सर कि तो बहुत मुश्किल काम है और थोड़े से निकम्मे में काम करने की आदत भी नहीं थी, तो बहुत फंसे बुरे तरीके से, बहुत सारी खबरें बनानी पड़ती है बजट के अंदर, ये करो ये करो ये करो, तो कुछ खबरें बहुत बेसिक किस्म की होती है. तो मैंने सोचा कि इतनी बेसिक खबरें जो कि नंबर से बनती है तो कोई क्यों नहीं बना सकता, हम इसको ऑटोमेट क्यों नहीं कर सकते. मगर पता ही चला कि ऐसा कोई सॉफ्टवेयर मौजूद ही नहीं है दुनिया के अंदर. पे काम करना शुरू किया. The idea was कि एक सॉफ्टवेयर को जो खबरें बनाता रहेगा और हम ये खबरें जो है कंटेंट प्रोवाइडर्स को बेचते रहेंगे, आसान सा आइडिया, वो खरीदते रहेंगे, वो आगे बेचते जाएंगे, बहुत अच्छा आइडिया. तो प्रॉब्लम ये थी कि टेक्नोलॉजी जो है वो उस वक्त मौजूद नहीं, टेक्नोलॉजी मौजूद ना होने की वजह से हमें पता ही नहीं करना क्या. हम बहुत गालियां पड़ी, लोगों ने धक्के दिए, बुरा बुरा कहा, जो अल्फाज इस्तेमाल की वो धरने वाले इस्तेमाल करते थे, मैं नहीं कर सकता, मगर बहुत बहुत ज़्यादा कुछ हमें सुनना पड़ा, वो मैं बयान नहीं कर सकता. हमें किसी ने देर लेस डे ड्रीमर भी कहा कि हमारा नाम रिसर्च प्रॉब्लम यही जिस मैंने कहा एआई टेक्नोलॉजी वॉज नॉट मैच्योर इन 2009, इट वॉज मैच्योर आगे बढ़ा. आहिस्ता आहिस्ता चीजें ठीक होती रही, जैसे आपने वीडियो में भी देखा, तो मुझे अंदाजा हुआ कि यू कैन नॉट मेक अ राइटर. तमाम जो मशीन लर्निंग के सॉफ्टवेयर होते हैं उसमें आपको रीडर बनाना पड़ता है कि वो पढ़ता कैसे, आपका स्टाइल क्या है. तो हमने फिर रीडर बनाना शुरू किया, फिर हमने एक छोटी सी लैंग्वेज डेवलप की जो कि आपके रीडर के स्टाइल और आपकी जो डिक्शनरी होती है उससे कोऑर्डिनेट करके खुद अपने एल्गो के तहत लिख सकती है. हम इस लैंग्वेज को जैव लैंग्वेज कहते हैं. हमारी डेवलपमेंट पहले फेल होती रही, पता नहीं कितनी मरतबा फेल हुई, और हर दफा हम सोचते थे कि आइंदा नहीं ये नहीं हो सकता. फिर कोई ना कोई आइडिया आता था, फिर शुरू कर देते थे, हम फेल होते गए बनाते गए, फेल होते गए बनाते गए. तो अगर आप में से कुछ लोग हैं किसी आइडिया पे काम कर रहे हैं और तीन चार दफा फेल हो चुके हैं, तो यकीन करें जब तक आपको ये नहीं लगता कि आप दुनिया के सबसे नाकाम आदमी हैं, आपने कोई ना ट्राई किया. इफ इट कम टू अ पॉइंट जहां आपको लगेगा कि इससे बुरा आइडिया शायद कोई हो नहीं सकता, बट उसके बावजूद भी
कभी कभी ऐसा होता है कि वो चीजें करना शुरू हो जाती है. इसकी ब्रीफ जो आइडिया है मिलता है हमारा बिल्कुल उस वक्त आया जब हमने जैस का एक लैंग्वेज बनाई. उस लैंग्वेज के बाद हमने मॉडल को ट्रेन करना शुरू किया और आहिस्ता आहिस्ता कुछ ना कुछ फिर होना शुरू हो गया. जब तक बहुत दिन ज्यादा बहुत ज्यादा दिल होता है मुझे उससे बहुत ज्यादा दिल होता है. 2006 के एंड के ऊपर इसका पहला वर्जन हमने बनाया था राइटर जॉब के लिए. फिर इस पर डेटा प्रिपेयर किया मैंने खुद ही पढ़ा था जो मैं अंग्रेजी लिखता हूँ लिखी इस पर हमने डाल दिया और हमने ट्रेन डेटा के साथ इसको ट्रेन करना शुरू कर दिया. दबाया होगा तो बंद हो गया. मार्च 2017 में पहली दफा हमने दांते को टेस्ट किया था पिछले साल के बाद और सितंबर 16 2017 में हमने इसकी सॉफ्ट लॉन्च की क्योंकि हम कुछ लोगों को बताना चाह रहे थे उनके एक्सेल पर प्रोग्राम में जा रहे थे. उन्होंने कहा वेबसाइट तक नहीं है भैया आपकी तो हमने कहा वेबसाइट बना देते. हमने ऐसी इंपॉर्टेंट सी वेबसाइट ही बनाई यकीन करें ये हमारी पहली वेबसाइट हमने सिर्फ इसकी बनाई थी कि चलो वेबसाइट बननी चाहिए. जब हमने वेबसाइट बनाई तो फिर ये नहीं तो मैं यहाँ पे आ गया
तो हो सकता है कि कुछ चीजों के सवालों के जवाब देने के लिए ऊपर आपको यहाँ छोड़ रहा हूँ ताकि आपके सवालों के जवाब दे सके। कुछ टाइम है यहाँ पे रुकूंगा ताकि आपने कुछ सवाल करना है तो मैं उसके जवाब दे सकता। This is the future of only AI writing. ये मैं AI की बात नहीं कर रहा, मैं AI writing की बात कर रहा हूँ, खाली एक सेगमेंट की बात कर रहा हूँ जिसको हम एड्रेस कर रहे हैं। Why machine कह रहे हैं 2030 तक 80% कॉन्टेंट जो है दुनिया का वो आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट राइटर्स लिखेंगे और उसका जो मार्केट साइज है 70 से 200 बिलियन यूएसडी तक होगा। और गूगल ने हमारा 2 दिन पहले पहले हमारा इंटरव्यू किया था, हमने उनको ये फिगर कोट किया तो गूगल का कहना था दिस इज एन अंडरस्टेटमेंट। राइट नाउ इस वक्त क्या हो रहा है, इस वक्त हम क्या कर रहे हैं, वी आर पाकिस्तानी कंपनी, हमारे कुछ एम्स हैं, कुछ गोल्स हैं, कुछ चीजें हैं जो हम करना चाहते हैं, एक छोटी सी अनाउंसमेंट हम यहाँ भी करेंगे। राइट नाउ हम एक बहुत बड़ी वीसी फंडिंग के लिए निगोशिएट कर रहे हैं और जब आप कुछ बना लेंगे आप में से हर कोई कुछ ना कुछ बना लेगा, आपको पता चलेगा आप नेगोशिएट करने में आपका अपर हैंड भी हो सकता है अगर आप पढ़ते बहुत अच्छी है। पांच डिफरेंट कंपनी से हम मुख्तलिफ सॉल्यूशंस के हवाले से बात करें तो इम्पोर्टेंट चीज है हमारी कंपनी है वो इन चंद महीनों में कैश फ्लो पॉजिटिव हो चुके हैं, हमारे पास कई क्लाइंट्स आ चुके हैं, वी स्टार्टेड एज अ स्टार्टअप वी नाउ प्रोग्रेसिंग, उनके फंड से भी बड़े नफरे भी करते हैं उसकी भी करते हैं कि कैश फ्लो पॉजिटिव। आप भी बहुत सारे लोग यहाँ से जाके आगे चल के अपनी कंपनी फॉर्म करेंगे, इफ यू हैव अ गुड प्रोडक्ट, अच्छा वेल थॉट आउट प्रोडक्ट है आपको टाइम नहीं लगेगा बहुत ज्यादा कैश फ्लो पॉजिटिव होने। एंड एज आई सेड आज इस मौके का फायदा उठाते हुए आप लोग यहाँ पर आए हुए वी मेक अ ह्यूज अनाउंसमेंट from a company based in Pakistan, made in Pakistan, right now, right here, the announcement is we are making the AI Writer available. ये AI Writer अगले महीने सबको मिलेगा, it will be demoed. इसमें लोग अभी ठंडे क्योंकि उन्होंने आपका राइटर देखा नहीं, आप देखेंगे आगे के कारण। तो ये एआई राइटर होगा, ये हम अप्रैल के अंदर इसको डाउनलोड पर लगा देंगे, पूरी दुनिया में कोई भी इसको इस्तेमाल करना चाहे इस्तेमाल, जाहिर है वो लिमिटेड कैपेबिलिटीज होंगी इसकी, बट ये पहला एआई राइटर होगा जो नेट पे डाउनलोड के लिए अवेलेबल, पूरी दुनिया में किसी ने भी एआई राइटर डाउनलोड के लिए अवेलेबल नहीं किया, वी विल बी द फर्स्ट company in the world to do it, it will come from Pakistan, made in Pakistan. Aap sab ke liye, that will be good enough. April 2018 जैसे मैंने बताया कि ये अवेलेबल होगा और आपके लिए भी ये स्टोरी लिख सकता है। Going forward, कुछ और इसकी कैपेबिलिटीज हैं जो आपको शायद अच्छी लगे और आप भी सोचेंगे ये अगर चीज हमारे पास हो तो हम किस तरह से अपने बिजनेस को या आगे के बिजनेस आप सोचे हैं उनको बेहतर कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल वेबसाइट इस तरह से बनती है, कितनी स्पीड लगा आपको वेबसाइट बनाने, अभी से मैंने इमेजेस नहीं लगाए। सेंटीमीटर हमारा एक सॉफ्टवेयर है जो सारी इंटरनेशनल बिजनेस इकोनॉमी की खबरें बनाता है और उसके असेसमेंट करता है सेंटिमेंट के कि लोग क्या सोच रहे हैं, जनरल परसेप्शन क्या है। सेंटिमीटर जो है कोई 500 के करीब रिसोर्सेज इस वक्त पढ़ सकता है उस सारी इंटरनेशनली, अगर युगांडा में भी पाकिस्तान के बारे में कोई खबर छप गई उसको भी उठा के जाए उसको भी वेटेज दे देता है कि युगांडा का अखबार ये कह रहा है आपके बारे में, क्या इसका मार्केट में कोई असर पड़ सकता है, इट डज ऑल द मार्केट का जो अर्ली रिस्पॉन्स है वो यही सजेस्ट करता है कि दांते या जो एआई राइटर है ये इस इंडस्ट्री को पूरी तरह से चेंज कर देगा और वी हैव एवरी रीजन टू बिलीव
कि रिवोल्यूशन जो आएगा खासतौर पर कॉन्टेंट इंडस्ट्री में, उसमें ए आई राइटर का हाथ होगा, उसमें हमारी कंपनी का भी हाथ होगा। बिकॉज आपको याद होगा, आपने तो बहुत से लोगों ने पढ़ा होगा कि पीपल वर प्रेजिंग एवरीथिंग दैट दे कैन चेंज द वर्ल्ड।